हाय फ्रेंड, कैसे हो? आज मेरे पास GMC 2007 मॉडल है। इस गाड़ी का कंप्लेंट ये है कि कस्टमर ने जो है कहीं पर इसका स्पार्क प्लग वायर और टोटल बॉडी साफ़ सफाई कराया। उसके बाद में जो है इसका इंजन में वाइब्रेशन, इंजन में थोड़ा साउंड आ रहा है और ये बैटरी वायर खोलने पर चला जाता है और फिर दोबारा आ जाता है। और कस्टमर ने ये भी बताया कि पहले ये मुश्किल नहीं था। पहले इसके पास गाड़ी में जो मुश्किल था दूसरा मुश्किल था। गाड़ी जो है चलते चलते पिकअप हल्का छोड़ता था और गाड़ी एकाएक बंद हो जाता था और फिर स्टार्ट हो जाता था और फिर सही चलता था। फिर कुछ टाइम बाद में इस तरह से पिकअप छोड़ता था और गाड़ी जो है बंद हो जाता था। तो उसने किसी वर्कशॉप में दिखाया तो वहाँ पर जो है स्पार्क प्लग वायर, स्पार्क प्लग चेंज कर दिया और छोटे बड़ी साफ सफाई कर दिया। उसके बाद में एक और दूसरा प्रॉब्लम आ गया। जो पहले वाला मुश्किल है वो तो था ही, वो तो अभी भी है। दूसरा एक मुश्किल आ गया इंजन ज़्यादा वाइब्रेशन करने का। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। ये आप देख सकते हो इंजन में कितना ज़्यादा वाइब्रेशन है और साउंड भी आ रहा है। कस्टमर ने बताया पहले ये सही था, ये मुश्किल नहीं था। पहले बस गाड़ी बंद होने का मुश्किल था और पिकअप छोड़ने का था। और इसमें चेक इंजन लाइट और ट्रैक्शन लाइट भी आ रहा है। और मैंने जो इसको स्कैन किया है, स्कैन करने के बाद में इसमें एक कोड बन रहे हैं। टोटल पोजीशन सेंसर TP 1 सर्किट हाई वोल्टेज और टोटल पोजीशन सेंसर 2 सर्किट हाई वोल्टेज और कैम शाफ्ट पोजीशन सेंसर परफॉर्मेंस आ रहा है और जनरेटर एफ टर्मिनल सर्किट आ रहा है और 5 वोल्ट रेफरेंस 1 सर्किट आ रहा है। तो इसमें इतने सारा प्रॉब्लम आ रहा है और एक इग्निशन 1 स्विच सर्किट 2 का भी कोड आ रहा है। तो जो उसका पहले का प्रॉब्लम था, गाड़ी बंद हो जाता था, पिकअप छोड़ देता था, उसमें जो है आमतौर पे फ्यूल पंप का भी होता है। लेकिन कस्टमर बोलता है कि एकाएक गाड़ी बंद हो जाता है, फिर स्टार्ट को तुरंत स्टार्ट होता है। तो ये 5 वोल्ट का सर्किट ए हो सकता है और एक इग्निशन 1 स्विच सर्किट ए हो सकता है। पहले हमें इस दोनों पे काम करना है। और जो दूसरा मुश्किल जो टोटल बॉडी साफ़ करने के बाद में आया है और स्पार्क प्लग वायर चेंज करने के बाद में आया है, तो मेरे ख्याल से ये हो सकता है। टोटल बॉडी का जो है सेंसर का कोड बन रहा है ए वाला। और दूसरी बात एक और बता दूं, 5 वोल्ट का जो है एक कोड जब बनता है तो एक कोड जो है मतलब टोटल बॉडी पे भी मतलब 5 वोल्ट का करंट होता है, कैम शाफ्ट पे भी होता है, क्रैंक शाफ्ट भी होता है और इस तरह से 5 वोल्ट के जो है मतलब वोल्टेज कई जगह पे जाते हैं। तो सबसे पहले हमें 5 वोल्ट को सही करना होगा और इग्निशन 1 स्विच सर्किट सही करना होगा। उसके बाद हम देखेंगे टोटल बॉडी का कोड जाता है या नहीं। तो दोस्तों अभी हम इस मुश्किल को पहले ट्रेस कर लेते हैं कहाँ से प्रॉब्लम है, फिर हम आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों अभी मैंने मुश्किल को ट्रेस कर लिया है और आपको मैं दिखाना चाहता हूँ इसका प्रॉब्लम कहाँ पर है। दरअसल इसका जो है टोटल बॉडी यहाँ है, इसका वायरिंग जो पीछे से घूम करके यहाँ से हो करके ये इस लूप से जा रहा है, इस लूप से यहाँ से जा रहा है और यहीं से जो इसी के अंदर से जो है ये यहाँ पर कैम शाफ्ट का भी जाता है, क्रैंक शाफ्ट कैम शाफ्ट पे जाता है। तो इसका वायरिंग का प्रॉब्लम मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ पर। मैं जैसे इसको हिलाऊंगा वैसे आप देखिएगा, देख रहे हैं, देखो जैसे मैं वायरिंग हिला रहा हूँ इंजन में ज़्यादा वाइब्रेशन हो रहा है, इंजन जैसे बंद होने को हो रहा है। जी दोस्तों अभी मैंने जो मुश्किल को ट्रेस कर लिया है और आपको दिखाता हूँ ये वायर कहाँ से शॉर्ट हुआ है। ये देख सकते हैं ये वायर जो यहाँ से शॉर्ट सर्किट कर रहा था, यहाँ हल्का देख सकते हैं, यहाँ पे हल्का सा वायर कटा हुआ है, यहाँ पर कटा हुआ है और ये यहाँ पर जो बोल्ट है इस बोल्ट में लग के कटा हुआ है और ये 5 वोल्ट का ही करंट है, इसमें वोल्टेज 5 वोल्ट का आ रहा है। ये देख सकते हो 5 वोल्ट टेस्ट लैब में आ रहा है, यानी इसी वायर से वजह से सारा दिक्कत हो रहा था। यही वायर जो है मतलब टोटल बॉडी भी जाता है 5 वोल्ट का, कैम शाफ्ट और हर जगह जाता है। तो अब मैं इसको पहले रिपेयर करूँगा, रिपेयर करके इसके बाद में इसको सही कर लेता हूँ, फिर इसको रीसेट करूँगा, इसके साथ में गाड़ी से वो सही हो जाएगी। तो दोस्तों अभी देख सकते हैं मैंने इसको टेपिंग कर दिया सही से। इसके अंदर 4 वायर कट थे, जिसमें एक डेनमो का था अल्टरनेटर का, 2 टोटल बॉडी पे थे और एक 5 वोल्ट का था। 4 वायर जो है शॉर्ट थे, तो चारों वायर को अंदर से बराबर से टेपिंग करके इसके ऊपर से फ्लेक्सिबल पाइप लगा करके फिर इसको अच्छे से टेपिंग कर दिया हूँ। और अभी इधर पूरा काम डन हो गया, देख सकते हो इंजन कितना स्मूथ है, अभी किसी तरह कोई दिक्कत नहीं है। और मैंने कोड भी सब क्लियर कर दिया, जो हिस्ट्री में चले गए थे कोड सब, वो सारे कोड को क्लियर कर दिया। अभी कोई कोड नहीं है। अभी देख सकते हो पहले यहाँ पर बैटरी का लाइट था वो भी नहीं है और यहाँ पर चेक इंजन का ट्रैक्शन का लाइट था वो भी नहीं है और इसमें अभी कोड भी कोई नहीं है, अभी कोई कोड नहीं है। जो पुराने कोड थे मैंने सब उसको हिस्ट्री में क्लियर कर दिया, नो फॉल्ट कोड्स। और अभी इसी के साथ मेरा गाड़ी डन हो गया। मैं अभी एक्सीलरेट कर रहा हूँ, बिल्कुल
जो है गाड़ी एकदम स्मूथ है। तो दोस्तों अभी इसी के साथ मैं वीडियो पे एंड कर रहा हूँ। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।